यूपी में एक बार फिर गरजा है प्रशासन का बुलडोजर। पहले अवैध धर्मांतरण के आरोपी छांगुर बाबा की गिरफ्तारी और अब उसकी आलीशान कोठी पर बुलडोजर की कार्रवाई। उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में छांगुर बाबा के नाम से मशहूर जलालुद्दीन की उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में छांगुर बाबा के नाम से मशहूर जलालुद्दीन की कोठी पर बुलडोजर एक्शन हो गया। अवैध रूप से धर्मांतरण कराने का मास्टरमाइंड झांगुर बाबा, उसकी कोठी पर नोटिस चिपकाया गया था। नोटिस के लिए 7 दिन का समय भी दिया गया था। अब छांगुर बाबा की कोठी पर बुलडोजर एक्शन प्रशासन ने किया है। उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में अवैध धर्मांतरण का गैंग चलाने वाले जमालुद्दीन उर्फ छंगुर बाबा की आलीशान कोठी पर बुलडोजर एक्शन हुआ। यह कोठी अवैध तरीके से बनाई गई थी। बताया जा रहा है कि यह वही कोठी है जिसमें छांगुर बाबा अपने गैंग के लोगों के साथ रहता था और यहीं से अपने काले साम्राज्य को चलाता था। गौरतलब है कि बलरामपुर में छांगुर बाबा के अवैध धर्मांतरण के काले कारनामे उजागर होने के बाद पुलिस प्रशासन हरकत में आ गया था। जांच पड़ताल के दौरान पता चला कि छांगुर बाबा ने कोतवाली उतराला क्षेत्र के मधुपुर गांव में जो आलीशान कोठी बनवाई है वह अवैध है। यह कोठी सरकारी जमीन पर बनी है। इसे लेकर नोटिस जारी किया गया, बेदखली का आदेश भी दिया गया, जिसके बाद कोठी पर बुलडोजर एक्शन हुआ। उस वक्त मौके पर एसडीएम, सीओ समेत अन्य अधिकारी मौजूद रहे। जिला प्रशासन की टीम 3 बुलडोजर लेकर कोठी पर पहुंची और अवैध निर्माण तोड़ना शुरू किया। इस दौरान भारी पुलिस बल मौजूद था। कोठी के मेन गेट पर ताला लगा हुआ था। कहा जा रहा है कि यह कोठी करीब 3 करोड़ की लागत से 3 बीघा जमीन में बनी है, जो कि छांगुर बाबा के करीबी नीतू उर्फ नसरीन के नाम पर है। यूपी एटीएस ने हाल ही में छंगुर बाबा और उसकी सहयोगी नीतू उर्फ नसरीन को गिरफ्तार किया था। इसी के साथ अवैध धर्मांतरण के एक बड़े नेटवर्क का पर्दाफाश हो गया था। आरोप है कि छांगुर बाबा गरीब और असहाय लोगों को लालच देकर धर्म परिवर्तन के लिए मजबूर करता था। इसमें बड़ी संख्या में हिंदू लड़कियां शिकार होती थीं। वह अलग अलग जातियों की लड़कियों के लिए धर्मांतरण के अलग अलग रेट भी तय करता था। इसमें ब्राह्मण और क्षत्रिय लड़कियों के लिए 15 से Rs16 लाख की राशि दी जाती थी। साथ ही इसके लिए विदेशों से करीब Rs100 करोड़ से अधिक की फंडिंग मिलने की बात भी सामने आई है। एटीएस के मुताबिक छंगुर बाबा ने मुंबई के नवीन रोहरा और उसकी पत्नी नीतू को पहले अपने जाल में फंसाकर एटीएस के मुताबिक छांगुर बाबा ने मुंबई के नवीन रोहरा और उनकी पत्नी नीतू को पहले अपने जाल में फंसाकर उनका धर्म परिवर्तन कराया, उन्हें बलरामपुर लाया। नीतू को नसरीन और नवीन को जमालुद्दीन के नाम से जाना जाने लगा। नवीन को पहले ही 8 अप्रैल को गिरफ्तार किया जा चुका है। जांच में यह भी सामने आया है कि छांगुर बाबा ने 1 साल में विदेशी फंडिंग से करोड़ों की संपत्ति बनाई, जिसमें शोरूम, बंगले और लग्जरी गाड़ियां शामिल हैं। मालूम हो कि बीते शनिवार को यूपी एटीएस ने धर्मांतरण के आरोपी और 500 के इनामी छंगुर बाबा को गिरफ्तार कर लिया था।